Hello everyone. In this video, we are going to talk about electrolysis. We'll talk about electrolysis of binary compounds, the basic concepts, as well as electrolysis of non-binary compounds, the concept of selective discharge, electroplating, and all of that stuff, which usually comes under the gamut of electrolysis. So, first of all, what exactly is electrolysis? Electrolysis, lysis means breakdown. Lysis means breakdown, and electro means obviously electricity. So basically what you're doing in electrolysis is you're passing electricity through a compound and breaking it down. You are basically, if I have to define it, so I can write it like, decomposition of a compound by the passage of electricity. Yes, that's what you can call electrolysis. See exactly the definition. You can just remember this because they often ask that in the exam. So basic idea hona chahiye aapko pehle electrolysis se pehle reactions ka. You should be aware of the fact that what is oxidation, what is reduction. So let's talk about that first. Oil rig. You should know that oxidation is loss of electrons. Oxidation is loss of electrons. And reduction is gain of electrons. Okay. Oxidation always happens on the right side of the equation, which means that if an element is losing electrons, you'll have to write the electrons on the right hand side of the equation. And when an element is gaining electrons, you'll have to write those electrons on the left hand side of the equation. You can basically identify an equation that whether it is getting oxidized or reduced just from the equation. You can see that if electrons are written on the right hand side, then the reaction is oxidation, and if they are written on the left hand side, the reaction is reduction. So, if I see two electrons on the right, then I will know that this is oxidation. And if I see on the left, then I will have an idea that this is reduction. Okay. Now, basic apparatus ki taraf chalte hain electrolysis ke. Okay. So, this is the basic setup of electrolysis. There are two electrodes. There are two kinds of electrodes. What exactly are electrodes? Electrodes basically act as a bridge between the wires and the electrolyte. So electrodes are of two types. There are cathodes. There is a cathode and then there is an anode. Okay. Or if the major component of that is an electrolyte. Electrolyte वो चीज है जिसको आप actually break कर रहे होते हैं. Decomposition of a compound ना, तो ये वो compound है. It has to be a good conductor of electricity. You should always know electrolyte has to be a good conductor of electricity. क्योंकि अगर ये अच्छा conductor ही नहीं है, तो फिर ये decompose कैसे होगा? Okay? तो this is battery. Battery को connect किया है हमने wire से, wire को connect किया electrode से. Okay, there are two kinds of electrodes, anode and the cathode. Now, अक्सर बच्चे इसमें confused हो जाते हैं कि anode पे क्या होता है, cathode पे क्या होता है. You can simply remember one thing that anode attracts anions. ठीक है, and cathode attracts cations. So you should know that anions जो होते हैं वो क्या हैं? Negatively charged ions होते हैं ना. तो अगर anode anion को attract कर रहा है, it means anode has to be positive. So anode has to be positive. So anode is connected to the positive terminal of the battery. And cathode attracts cations, and cations are positively charged. So cathode has to be negative. तो यहाँ से आपको अगर भूल जाए तो जिसको logically इस तरह से याद रखोगे, cathode attracts cations and anode attracts anions. ठीक है, तो कैथोड पे जब कैटाइंस जाएंगे, बेसिक सी बात है, कैथोड पे जब कैटाइंस जाएंगे तो कैटाइंस जो होते हैं वो हमेशा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं.
And since they are electron deficient, so obviously they are going to gain electrons. ठीक है, और इलेक्ट्रॉन्स गेन कर रहे होंगे तो कैथोड पे हमेशा क्या होगी, रिडक्शन, क्योंकि कैथोड पे कैटाइन्स जा रहे हैं और कैटाइन्स हमेशा पॉजिटिवली चार्ज आयंस होते हैं, बेसिकली इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं, तो दे आर ऑलवेज गोइंग टू गेन इलेक्ट्रॉन्स, तो कैथोड पे हमेशा क्या होगी, रिडक्शन, यानी कि कैथोड की जब भी आप इक्वेशन लिखोगे इलेक्ट्रॉन्स विल ऑलवेज बी ऑन द लेफ्ट हैंड साइड. और एनोड जो है हमारा, एनोड पे एनायंस जाते हैं, विच मींस दैट दे विल ऑलवेज बी इलेक्ट्रॉन अबंडेंट या इलेक्ट्रॉन में ज्यादा होंगे, तो दे विल ऑलवेज लूज इलेक्ट्रॉन्स. ठीक है, तो दे विल ऑलवेज लूज इलेक्ट्रॉन्स. ओके जी, बल्कि इसको ऐसे नहीं करते, इसको हम ऐसे कर लेते हैं, 2x-1 एनायन शो कर देते हैं, देयर यू गो. तो एनोड पे हमेशा क्या होगी, कैथोड पे रिडक्शन हो रही है, एनोड पे हमेशा क्या होगी, ऑक्सीडेशन. ओके जी, तो ये हमारा बेसिक सेटअप है. तो कोई इलेक्ट्रोलाइट की एग्जांपल लेते हैं, लेट्स से मैंने इलेक्ट्रोलाइट लिया सोडियम क्लोराइड, मोल्टन, मोल्टन सोडियम क्लोराइड है, विच मींस इट इज प्रेजेंट इन द फॉर्म ऑफ इट्स आयन, सोडियम आयन एंड क्लोराइड आयन. मैंने इसमें से इलेक्ट्रिक करंट पास किया, तो कैथोड पे कैटाइन जाएंगे, यानी कि कैथोड पे इस केस में क्या जाएगा, सोडियम आयन जाएगा कैथोड पे और क्लोराइड आयन जाएगा एनोड पे. अब अगर मैं इनकी इक्वेशन लिखूं, तो कैथोड पे सोडियम आयन है, सोडियम आयन एक इलेक्ट्रॉन कम है उसमें, तो वह इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, और गेन हमेशा आप लेफ्ट पे दिखाते हैं, तो लेफ्ट पे लिखें, सोडियम मेटल बन जाएगा. और एनोड पे क्लोरीन जाएगा, क्लोराइड आयन, तो ये अपना इलेक्ट्रॉन लूज कर जाएगा. अब हमें पता है कि क्लोरीन जो होता है हमेशा डायटॉमिक फॉर्म में होता है, यानी कि दो एटम्स की फॉर्म में होता है, तो Cl2 बनाना है आपने, तो ऑब्वियसली आपको दो क्लोराइड आयन लेने पड़ेंगे और वो दो इलेक्ट्रॉन ही लूज करेंगे. ठीक है, आगे कुछ और एग्जांपल्स करते हैं. ओके जी, सो मोल्टन लेड ब्रोमाइड की इलेक्ट्रोलिसिस करनी है. लेड ब्रोमाइड क्या होता है, PbBr2, तो दो आयंस होंगे इसमें, लेड +2 एंड ब्रोमाइड -1. ठीक है, तो कैथोड पे जाएगा कैटाइन, विच इज लेड +2, तो दो इलेक्ट्रॉन्स कम है, दो इलेक्ट्रॉन्स गेन करेगा, गेन हमेशा लेफ्ट पे दिखाएंगे आप, तो ये लेड बन जाएगा. उसके बाद एनोड पे एनायन जाएगा, एनायन इज ब्रोमाइडाइन, तो ब्रोमाइडाइन जो है वो अपना इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, इलेक्ट्रॉन आप राइट पे लिखेंगे क्योंकि ऑक्सीडेशन हो रही है. अब ब्रोमीन भी, हैलोजन जितने भी होते हैं वो भी डायटॉमिक फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, जब ये अकेले होंगे वो डायटॉमिक फॉर्म में होंगे, तो आपने ऑब्वियसली Br2 बनाना है, तो आपको दो ब्रोमाइडाइन लेने पड़ेंगे और वो दो इलेक्ट्रॉन्स लूज करेंगे. ठीक है, सो यस, यही होगी इसकी. आगे चलते हैं. अच्छा, अभी तक जो हमने केस पढ़ा है वो ये था कि हमारे पास एक ही कैटाइन था और एक ही एनायन था, तो थिंग्स आर प्रीटी सिंपल, कि कैथोड पे कैटाइन चला जाता था, एनोड पे एनायन चला जाता था. बट व्हाट इफ के हमारे पास मल्टीपल कैटाइन्स और मल्टीपल एनायन्स है, तो हम डिसाइड कौन क्या कैसे करेंगे कि कैथोड पे कौन सा कैटाइन जाएगा और एनोड पे कौन सा एनायन जाएगा, दैट विल हैव टू फाइंड आउट. तो रिएक्टिविटी सीरीज, आई होप कि आपको ऑलरेडी इसका आइडिया है रिएक्टिविटी सीरीज क्या होती है. मी जस्ट पुट इट हियर. यस, सो प्लीज स्टॉप कॉलिंग मी अ ज़ेब्रा, आई लाइक हॉट कप ऑफ मिंटी स्वीट पेप्सी. तो इस तरह से हम याद कर लेते हैं इसको. तो वैसे भी आप मेटल्स और रिएक्टिविटी सीरीज वाली वीडियो देखोगे तो यू विल, मैंने उसमें एक्सप्लेन भी किया हुआ है, तो आई एम जस्ट मूविंग ऑन फ्रॉम हियर इन टर्म्स ऑफ रिएक्टिविटी सीरीज. सो ऑल आई विल रिवाइज इज दैट रिएक्टिविटी सीरीज हमें ये बताती है, जो रिएक्टिविटी सीरीज में सबसे ऊपर मेटल होता है दैट इज मोस्ट रिएक्टिव, और जो सबसे नीचे मेटल होता है इट इज लीस्ट रिएक्टिव. ठीक है, द मेटल एट द टॉप इज मोस्ट रिएक्टिव एंड द मेटल एट द बॉटम इज लीस्ट रिएक्टिव. सो रिएक्टिविटी डिक्रीजेज डाउन द रिएक्टिविटी सीरीज, दैट्स व्हाट वी हैव लर्न्ड. Now you should know कि जब हम reactivity की बात करते हैं, especially metals की, what does that mean? It means that when a metal is reactive, it means that it will lose electrons easily. जो metal जितना reactive होगा वो उतनी आसानी से lose करेगा electron. यानी कि potassium will
lose most easily, and platinum will lose electrons most difficultly, although yeah, it's not a word, obviously. सबसे मुश्किल से जो है वो प्लैटिनम आपका लूज करेगा इलेक्ट्रॉन अमंग ऑल दीज मेटल्स इन द रिएक्टिविटी सीरीज बारिंग कार्बन एंड हाइड्रोजन क्योंकि ये दोनों मेटल्स नहीं है. बट एक चीज आपको और याद रखनी है कि जितना रिएक्टिव मेटल है वो उतनी आसानी से इलेक्ट्रॉन लूज तो करता है बट उतनी ही मुश्किल से गेन करता है. यानी कि पोटेशियम जब अपने आयन के फॉर्म में चला जाएगा जब अपने आयन के फॉर्म में चला जाएगा तब ये इलेक्ट्रॉन बहुत मुश्किल से लूज करेगा बहुत मुश्किल से सॉरी गेन करेगा. और प्लैटिनम जब अपने आयन के फॉर्म में चला जाएगा तो ये आसानी से इलेक्ट्रॉन गेन कर लेगा. सो व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज एक मेटल जितना ज्यादा रिएक्टिव है उतनी आसानी से इलेक्ट्रॉन लूज करता है बट उतनी ही मुश्किल से गेन करता है. और एक मेटल जितना कम रिएक्टिव है वो उतनी मुश्किल से इलेक्ट्रॉन लूज करता है और उतनी ही आसानी से गेन कर लेता है. ठीक है, अब होल्ड दिस थॉट फॉर अ व्हाइल. ओके, अब हम लेट से इस इलेक्ट्रो डिस्चार्ज का कॉन्सेप्ट लेते हैं एंड वी आर इलेक्ट्रोलाइजिंग एक्वस सोडियम क्लोराइड. वी आर इलेक्ट्रोलाइजिंग एक्वस सोडियम क्लोराइड. तो एक्वस सोडियम क्लोराइड में हमारे पास आइंस कौन कौन से हैं? वी हैव सोडियम आइन, वी हैव क्लोराइड आइन, एंड सिंस अभी एक्वस है तो इसमें वाटर के अपने आइंस भी आ जाएंगे विच आर हाइड्रोजन आइंस एंड हाइड्रोक्साइड आइंस. तो अब हमारे पास कैथोड पर जाने के लिए दो कैंडिडेट्स हैं, दो कैटाइंस हैं, एक है सोडियम आइन और एक है हाइड्रोजन आइन. तो इनमें से वो जाएगा जो इलेक्ट्रॉन आसानी से गेन कर लेता है. तो सोडियम बीइंग वेरी रिएक्टिव इलेक्ट्रॉन लूज तो आसानी से कर लेती थी लेकिन गेन मुश्किल से करेगी. तो आपको रिएक्टिविटी सीरीज से ये पता चलता है कि जब भी आपको कैटाइन में से चूज करना हो तो आपको वो कैटाइन चूज करना है जो कि नीचे होगा रिएक्टिविटी सीरीज में, क्योंकि नीचे जितने नीचे ज्यादा जाओगे उतने मेटल्स वो वाले मेटल्स होंगे जो आसानी से इलेक्ट्रॉन्स गेन करेंगे और मुश्किल से लूज करेंगे. तो जब भी सिलेक्टिव डिस्चार्ज का कॉन्सेप्ट आएगा यानी कि आपको चूज करना है कि कौन सा कैटाइन जाएगा, तो यू विल लुक एट द रिएक्टिविटी सीरीज एंड यू विल सी जो आयन रिएक्टिविटी सीरीज में नीचे होगा दैट विल डिस्चार्ज एट कैथोड. जिस तरह हाइड्रोजन आयन नीचे है रिएक्टिविटी सीरीज में तो हाइड्रोजन विल डिस्चार्ज एट कैथोड. अब हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन गेन करेगा और हाइड्रोजन एटम बना देगा. हमें पता है हाइड्रोजन एटम की फॉर्म में तो एग्जिस्ट नहीं करता, डायटोमिक मॉलिक्यूल की फॉर्म में एग्जिस्ट करता है. तो दो हाइड्रोजन आयन लेने पड़ेंगे विच विल गेन टू इलेक्ट्रॉन्स. ये तो हो गया कैटाइंस की बात. एनोड पे जाना है एनाइंस में, एनाइंस में हमारे पास दो है. तो एनाइंस के लिए ना आई जस्ट कीप इट वेरी सिंपल क्योंकि ओ लेवल्स का स्कोप है बहुत छोटा. तो आई कीप इट वेरी सिंपल सो दैट आप लोगों को बहुत सारी इंफॉर्मेशन रिटेन नहीं करनी पड़े. जस्ट रिमेंबर कि जब भी हैलोजन का कंपटीशन होगा, वेन एवर देर इज अ कंपटीशन बिटवीन हैलोजन एंड हाइड्रोक्साइड आयन, वेन एवर देर इज अ कंपटीशन बिटवीन हैलोजन एंड हाइड्रोक्साइड आयन, हमेशा हैलोजन डिस्चार्ज होगी. हैलोजन कौन से होते हैं? क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, एस्टरीन एक्सेट्रा. जब भी हैलोजन और हाइड्रोक्साइड में कॉम्पिटिशन होगा एनोड पर हमेशा हैलोजन जाएगा. और जब भी हाइड्रोक्साइड का और किसी एनी अदर एनाइन के साथ होगा कॉम्पिटिशन, एनी अदर एनाइट कैन बी यू नो सल्फेट नाइट्रेट और जो भी है, उस केस में हमेशा हाइड्रोक्साइड जाएगा. अब जिस तरह यहाँ पे कॉम्पिटिशन है क्लोराइड में और हाइड्रोक्साइड में, तो जब भी क्लोराइड हैलोजन है, हैलोजन और हाइड्रोक्साइड में जब भी कॉम्पिटिशन होगा हमेशा क्लोराइड डिस्चार्ज होगा. ओके, तो क्लोराइड आइन अपना इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, क्लोरीन एटम बना देगा, अगेन डायटोमिक होते हैं, यू नीड टू टेक टू क्लोराइड आइंस एंड इट विल लूज टू इलेक्ट्रॉन्स. ठीक है जी, लेट्स मूव ऑन. ओके जी, कुछ और एग्जांपल्स करते हैं. लेट्स से सल्फ्यूरिक एसिड के इलेक्ट्रोलिसिस कर रहे हैं H2SO4. इसमें कौन कौन से आयन है? H2SO4 पता होना चाहिए आपको, एक्वस है ऑब्वियसली. इसमें हाइड्रोजन आइन्स भी हैं, सल्फेट आइन्स हैं, और वाटर में से कौन से आ रहे हैं? हाइड्रोजन आइन आ रहे हैं और हाइड्रोक्साइड आइन आ रहे हैं. हाइड्रोजन आइन पहले ही लिखा हुआ है मैंने, तो आई एम नॉट गोइंग टू राइट इट अगेन. सो कैथोड पे तो काफी सिंपल है, कैथोड इज प्रीटी सिंपल हियर बिकॉज़ देयर इज ओनली वन कैटाइन. सो दैट हाइड्रोजन आइन विल जस्ट गेन टू इलेक्ट्रॉन्स एंड फॉर्म हाइड्रोजन गैस एंड इट्स एज सिंपल एज दैट. बट एनोड पे आपके पास दो आइन्स हैं, हाइड्रोक्साइड और सल्फेट. क्या बताया था मैंने ये बताया था आपको, जब हेलोजन और हाइड्रोक्साइड का कॉम्पिटिशन होगा तो हेलोजन डिस्चार्ज होगा.
And whenever there is a competition between hydroxyanion or any other sulfate ion or any other ion, hydroxide का जब भी halogen के अलावा किसी भी और के साथ competition होगा तो हमेशा hydroxide release होगा. Hydroxide versus anything other than halogen will cause hydroxide to discharge. ठीक है, तो हमारे पास तो इस केस में हाइड्रोक्साइड और सल्फेट का कॉम्पिटिशन है तो हाइड्रोक्साइड जाएगा. अगर ये अगर हेलोजन होती तो हेलोजन चली जाती है नोट पे. तो इसकी जो इक्वेशन होती है, शुड रिमेम्बर, ऑक्सीजन गैस रिलीज होती है, दो वाटर मॉलिक्यूल्स निकलते हैं और चार इलेक्ट्रॉन्स लूज होते हैं. ये इक्वेशन ऐसी बना के भी दे देते हैं और आपको बैलेंस करनी होती है. समटाइम्स कुछ प्रोडक्ट्स मिसिंग होते हैं, वो आपको लेबल करने होते हैं. यू शुड रिमेम्बर दिस वेरी इंपॉर्टेंट इक्वेशन. ओके जी, लेट्स मूव ऑन. ओके जी, अब हम एप्लीकेशन की तरफ आते हैं. इलेक्ट्रोलिसिस की एप्लीकेशंस हैं कुछ, एंड वन ऑफ इट इज इलेक्ट्रोप्लेटिंग, जो कि काफी कॉमन है. अच्छा, रिमेम्बर अभी तक जो हमने इलेक्ट्रोड्स पढ़े हैं ना, वो एग्जांपल है इनर्ट इलेक्ट्रोड्स की. इनर्ट का मतलब है अनरिएक्टिव, यानी कि अभी तक हमने जो पीछे जितनी भी इलेक्ट्रोलिसिस एग्जांपल किए, सोडियम क्लोराइड, मोल्टन भी, एक्वस भी, उस सारों में हमने ये भी अब तक डिस्कस नहीं किया कि इलेक्ट्रोड्स किस चीज के बने हुए थे, क्योंकि वो अनरिएक्टिव थे, वो पार्टिसिपेट नहीं कर रहे थे इलेक्ट्रोलिसिस में. ऑलवेज रिमेम्बर, इलेक्ट्रोलिसिस में या तो इलेक्ट्रोड्स पार्टिसिपेट कर रहे होंगे या इलेक्ट्रोलाइट पार्टिसिपेट कर रहा होगा. अभी तक हमने जितनी एग्जांपल्स पढ़ी हैं वो इलेक्ट्रोलाइट पार्टिसिपेट कर रहा था, यानी कि इलेक्ट्रोलाइट में से कैटाइंस मूव कर रहे थे और एनाइंस मूव कर रहे थे कैथोड और एनोड पे, और इलेक्ट्रोड्स अपनी जगह पे थे, वो बिल्कुल किसी तरह की पार्टिसिपेशन नहीं कर रहे थे अदर देन जस्ट यू नो प्रोवाइडिंग द वेन्यू फॉर रिएक्शंस. इसके अलावा वो और कुछ नहीं कर रहे थे. अब हम बात करें कुछ एक्टिव इलेक्ट्रोड्स की. ये आपको बेहतर समझ आएगा जब मैं आपको प्योरिफिकेशन ऑफ कॉपर भी समझाऊंगा. अभी बात कर लेता हूं मैं इलेक्ट्रोप्लेटिंग की. देखो, इलेक्ट्रोप्लेटिंग क्या होती है? गोल्ड प्लेटेड वॉचेस आप लोगों में से कुछ लोग पहनते होंगे, सिल्वर प्लेटेड वॉचेस. बेसिकली वी डिपॉजिट वन मेटल ओवर अनदर मेटल. इज दैट एज सिंपल एज दैट. अब इसमें जो फिगर दिखाई गई मैंने आपको, उसमें हम ये की के ऊपर सिल्वर को इस की के ऊपर इलेक्ट्रोप्लेट कर रहे हैं. ठीक है, तो बेसिकली वट वी वॉन्ट के सिल्वर यहां से मूव हो और इधर चला जाए. सिल्वर यहां से मूव हो और यहां पे चला जाए, यानी कि यहां से मास लूज हो, जहां जिस चीज से इलेक्ट्रोप्लेट करना है वो वहां से मूव करे और जिस चीज को इलेक्ट्रोप्लेट करना है वहां पर चला जाए. सो वी वॉन्ट लॉस इन मास हेयर एंड गेन इन मास हेयर, राइट? तो लॉस इन मास एक्चुअली टेल्स यू क्या इंप्लाई करता है. Loss in mass means loss of electrons, that is oxidation. ठीक है, यानी कि जिस चीज को जिस चीज से electroplate करना है, it has to be oxidized. यानी कि silver जो है, it has to be oxidized. क्योंकि आपको वहां पे चाहिए कि आप अपना वहां पे mass lose करना है अपने, कि ये silver यहां से निकले और यहां चला जाए. तो silver oxidized होगा, ठीक है, सिल्वर आइंस में कन्वर्ट होगा, एंड देन इट विल गेट अट्रैक्टेड टू द नेगेटिव टर्मिनल ऑफ द बैटरी. तो वहां पे जाके ये इलेक्ट्रॉन्स गेन कर लेगा वापस. तो बेसिकली हुआ क्या है, सिल्वर यहां से निकला है इलेक्ट्रॉन लूज करके और यहां पे जाके डिपॉजिट हो गया. तो ये ऊपर ये हो रही है ऑक्सीडेशन और ये हो रही है हमारी रिडक्शन. तो ऑक्सीडेशन हमेशा कहां पे होती है? ऑक्सीडेशन होती है एनोड पे. एनोड क्या होता है? पॉजिटिव टर्मिनल होता है. और रिडक्शन कहां पे होती है? कैथोड पे, वो हमारा नेगेटिव टर्मिनल होता है. तो द थिंग विद विच यू आर इलेक्ट्रोप्लेटिंग, इट हैज टू बी मेड एनोड, बिकॉज ऑब्वियसली एट एनोड लॉस इन मास हैपेंस, ऑक्सीडेशन हैपेंस, विच इन अदर वर्ड मीन्स लॉस इन मास. इलेक्ट्रॉन्स लूज हो रहे हैं तो मास लूज हो रहा है, राइट? तो जिस चीज से इलेक्ट्रोप्लेट करना है उसको उस एंड पे लगाओगे जहां पे वो लूज हो सके. सो द थिंग दैट द मेटल दैट यू आर इलेक्ट्रोप्लेटिंग विद हैज टू बी मेड एनोड, और जिस चीज को इलेक्ट्रोप्लेट करना है उसको आप बनाएंगे कैथोड. ठीक है, इतनी ही सिंपल है बस इलेक्ट्रोप्लेटिंग. इसमें और कुछ भी नहीं है. आप गोल्ड की कर लो, जिस मर्जी चीज की कर लो,
जैसे आप टू मेक श्योर के जिस चीज से भी इलेक्ट्रोप्लेट कर रहे हो इट हैज टू बी मेड एनोड व्हिच मींस दैट हैज टू बी कनेक्टेड टू द पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ द बैटरी एंड द थिंग दैट दैट यू आर इलेक्ट्रोप्लेटिंग हैज टू बी मेड कैथोड एंड इट विल बी कनेक्टेड टू द नेगेटिव टर्मिनल ऑफ द बैटरी एंड एज फार एज इलेक्ट्रोलाइट इज कंसर्न्ड यू शुड नो दैट द मेटल दैट यू आर इलेक्ट्रोप्लेटिंग विद दिस इलेक्ट्रोलाइट हैज टू बी अ सॉल्ट ऑफ द सेम मेटल सो दैट इट डजंट इंटरैक्ट विद ईच अदर ठीक है सिल्वर आयंस सिंपली मूव फ्रॉम हेयर टू हेयर एंड इलेक्ट्रोलाइट विल रिमेन इंटैक्ट नथिंग विल हैपन टू इलेक्ट्रोलाइट इट इज जस्ट एक्टिंग एज अ मीडियम फॉर सिल्वर आयंस टू मूव फ्रॉम एनोड टू कैथोड एंड दैट्स ऑल तो लेट्स मूव ऑन ओके जी सो नाउ वी कैन टॉक अबाउट प्योरिफिकेशन ऑफ कॉपर लेट्स से वी हैव इम्प्योर कॉपर एंड वी वॉन्ट टू प्योरिफाई इट Now, how can we do that? It is actually going to follow the same template as electroplating. So, we will discuss that. Before that, what we have done, I will tell you that too. Copper use karein. Okay. So, I'm making another diagram in which your electrodes are inert. And you are electroplating, or sorry, you are electrolyzing copper sulfate. And maybe using carbon electrodes, maybe carbon use करें carbon के बारे में ठीक है अब इस केस में क्या हो रहा था इस केस में क्या होगा we have copper ions, hydrogen ions, aqueous है तो hydrogen ions भी होंगे sulfate ions होंगे और hydroxide ions होंगे तो reactivity series में जो नीचे होगा वो discharge हो जाएगा cathode पे तो copper is below hydrogen in the reactivity series so copper will gain electrons okay and will deposit at cathode or anode jo hai this is a competition between hydroxide ion and sulfate ion hydroxide ka jab bhi competition hota hai halogen ke alawa kisi ke sath bhi to hydroxide discharge hota hai to wahi equation jo maine piche likhi thi we'll write the same equation here oxygen plus two water molecules plus four electrons So this is the case in which electrodes are inert. They are not participating. अब जैसे हमने इससे पहले electroplating की थी, उसमें जो electrodes से वो active थे. If you remember, तो basically हो ये रहा था, silver electron lose कर रहा था, ion बना रहा था, और वो वहाँ जाके deposit हो रहे थे key के ऊपर. तो जो आपके cathode और anode दोनों active थे. Electrolyte itself उसको कुछ भी नहीं हो रहा था. ठीक है, तो इस case में जब copper यहाँ पे चला जाएगा, तो ये जो blue color होता है copper sulfate का, वो fade होगा. blue color of copper sulfate fades aur dusri observation kya aayegi pink solid nazar aayega aapko pink ya brownish jo bhi aap kehna chahte ho pink solid appears okay pink solid kiska hai pink solid copper hota hai copper jab solid form mein hota hai to pink se color ka hota hai कॉपर जब अपने आयन की फॉर्म में होता है तो ब्लू कलर देता है तो सिंस कॉपर आयन चार्ज हो रहे हैं कैथोड पे तो ब्लू कलर ऑब्वियसली फेड हो जाएगा और पिंक सॉलिड नजर आएगा आपको क्योंकि कॉपर डिपॉजिट हो रहा है ये एग्जांपल थी इनर्ट इलेक्ट्रोड्स की हम पहले कर चुके हैं इन द सेंस इनर्ट इलेक्ट्रोड्स पहले कर चुके हैं एग्जाम्पल नहीं की थी हमने अब हम बात करें एक्टिव इलेक्ट्रोड्स की अब हम सीन ये है कि हमारे पास है एक इम्प्योर कॉपर हमने उसको करना है प्योरीफाई हमारे पास है इम्प्योर कॉपर उसको हमने करना है प्योरीफाई तो हमारे पास दो तरीके हैं या तो हम उस इम्प्योर कॉपर में से जितनी इम्प्योरिटीज हैं वो निकाल दें या हम ये करें कि उस इम्प्योर कॉपर में जितना प्योर कॉपर है उसको निकाल दें तो व्हाट आर वी गोइंग टू डू हियर वी आर बेसिकली गोइंग टू एक्सट्रैक्ट कॉपर फ्रॉम दैट इम्प्योर कॉपर एंड हाउ आर वी गोइंग टू डू दैट तो हम इम्प्योर कॉपर को एनोड बनाएंगे प्योर कॉपर को कैथोड बनाएंगे इम्प्योर कॉपर विल बी मेड एनोड एंड प्योर कॉपर विल बी मेड कैथोड व्हाई एनोड भी होती है ऑक्सीडेशन यानी कि लॉस इन मास तो फॉर एग्जांपल इम्प्योर कॉपर है तो इसमें जो भी कॉपर होगा वो अपने इलेक्ट्रॉन्स लूज करेगा यहां से कॉपर आयन में कन्वर्ट होगा ये कॉपर आयन जहां पे इकट्ठे होंगे तो सिंस ये नेगेटिव टर्मिनल है यहां पे अट्रैक्ट हो जाएंगे ठीक है ये एक तरफ प्योर कॉपर है एक तरफ इम्प्योर कॉपर है अब कैथोड पे प्योर कॉपर लगा हुआ है प्योर कॉपर कॉपर आयन को अट्रैक्ट करेगा और वहां पे इलेक्ट्रॉन्स गेन करेगा और कॉपर मेटल डिपॉजिट हो जाएगा
तो बेसिकली कॉपर यहाँ से निकलता जाएगा और यहाँ पर जाके डिपॉजिट होता जाएगा. तो देखो यहाँ से डिप्लीट होता जा रहा है और यहाँ पे ये रिप्लीट होता जा रहा है, बनता जा रहा है. इस तरह से इट्स गेटिंग फैट फ्रॉम हेयर. ठीक है, तो दे ऑफन आस्क यू कि इफ यू आर प्योरिफाइंग और रिफाइनिंग कॉपर, दे ऑफन आस्क यू कि एनोड पे हम क्या रखेंगे और कैथोड पे क्या रखेंगे. तो रिमेंबर एनोड पे वी कीप प्योर कॉपर, सॉरी इम्प्योर कॉपर. Anode has to have impure copper so that copper electrons here and move to the cathode where it will get deposited. In cathode pe kya hoga? Pure copper. ठीक है जी. तो ये कहानी थी purification of copper की. This was our last topic. Now let's do some past papers. बल्कि फॉरगॉट, यहाँ पे आपको ये भी बताना था कि ये भी कॉपर सल्फेट है यहाँ पे. तो अगर आप प्योरिफिकेशन कर रहे हो कॉपर की, तो इलेक्ट्रोलाइट आपने उसी का सॉल्ट लिया होगा, विच इज कॉपर सल्फेट. जिस तरह इलेक्ट्रोप्लेटिंग में जिस चीज से इलेक्ट्रोप्लेट कर रहे हो तो उसी का सॉल्ट लेते हो. बट इस केस में ब्लू कलर डज नॉट फेड. पिंक सॉलिड तो नजर आ जाएगा बट ब्लू कलर डज नॉट फेड. जो इलेक्ट्रोलाइट का ब्लू कलर है वो फेड नहीं होगा क्योंकि इलेक्ट्रोलाइट इज नॉट गेटिंग इन्वॉल्व इन द होल प्रोसेस. Electrodes are getting involved in the process. This is example of active electrodes. Electrodes are getting consumed or getting used up, but electrolyte is remaining the same, so blue color does not fade. So aqueous copper sulfate is electrolyzed using carbon electrodes. Carbon means inert electrodes. Agar copper ke electrodes nahi use kiye, iska matlab hai inert hai. Aqueous copper sulfate hai, so you have copper ions, you have hydrogen ions, you have sulfate ions and you have hydroxide ions. So positive electrode is the anode. It's better to label them ताकि जो है वो बाद में परेशानी ना हो. Negative electrode is cathode. तो positive electrode पे वो कह रहे colorless gas बनेगी. Anode पे anion जाएगा, तो बिल्कुल anion कौन सा जाएगा? Hydroxide जाएगा जो कि oxygen release करता है, तो colorless gas तो बनेगी. Makes sense. Colorless gas बनेगी. A और B में से कोई एक होगा. Electrolyte आपका blue color fade होगा. Inert electrodes हैं तो obviously होगा क्योंकि hydrogen और copper में से copper is lower in the reactivity series, तो ये copper जाएगा cathode पे, तो blue color fade हो जाएगा. बिल्कुल. तो answer would be A. Okay, question number 2. अब it's the same question. It's just that they're using now copper electrodes. तो कॉपर इलेक्ट्रोड्स जब यूज करते हो तो आप रिफाइनिंग कर रहे हो ना कॉपर की, तो एनोड का प्रोडक्ट क्या होता है? एनोड पे कॉपर अपने इलेक्ट्रॉन्स लूज करता है, तो उसका प्रोडक्ट क्या होगा? कॉपर आयंस. और कैथोड पे कॉपर मेटल डिपॉजिट हो जाती है. ए. ओके, करता. इन विच सर्किट डज द बल्ब लाइट? ओके, एक्चुअली ये इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में से है, वो आपका खत्म हो चुका हुआ है. या तो ये हम नहीं करते स्पेटर के, नहीं करते. एक्वस कॉपर सल्फेट इज इलेक्ट्रोलाइज्ड यूजिंग कॉपर इलेक्ट्रोड्स. द करंट इज कॉन्स्टेंट एंड द एनोड इज रेड एट रेगुलर इंटरवल्स. व्हिच ग्राफ इज ऑब्टेन्ड व्हेन मास ऑफ द एनोड इज प्लॉटेड अगेंस्ट टाइम? कॉपर इलेक्ट्रोड्स को यूज कर रहे हो कॉपर सल्फेट की, को एज इलेक्ट्रोलाइट यूज कर रहे हो, तो कॉपर अपने इलेक्ट्रॉन्स लूज करेगा और वहां पर जाके डिपॉजिट हो जाएगा कैथोड पे. अच्छा जी, मास ऑफ एनोड आपने दिखाना है. मास ऑफ एनोड ऐसे ऐसे रिड्यूस होगा, ऐसे ऐसे रिड्यूस होगा. ये तो बढ़ने वाले तो बिल्कुल भी नहीं होंगे. एनोड का मास बढ़ता नहीं है, वहां पर लॉस इन मास होता है, कम होता है. तो ये बिल्कुल स्ट्रेट जा रहा है और वो जो है आपका फ्लैट हो गया, यानी कि मास ऑफ एनोड हैज स्टॉप्ड एट वन पॉइंट. ये तो स्टॉप ही नहीं हो रहा. आई थिंक आंसर वुड बी ए. ठीक है, एक स्ट्रेट लाइन में एनोड जो है उसका मास रिड्यूस हो रहा है. मे बी इनिशियली ज्यादा होना चाहिए, आहिस्ता आहिस्ता स्लो होना चाहिए उसको, लेकिन बिल्कुल एक ही रेट पे जा रहा है. आंसर, बेटर आंसर वुड बी ए. ओके, क्वेश्चन नंबर 6 है. एक पोटेशियम ब्रोमाइड के क्रिस्टल को वो टेस्ट कर रहा है. कह रहा है लैम्प डज नॉट लाइट एंड देन यू एडेड वाटर इनटू इट. ठीक है, विच स्टेटमेंट एक्सप्लेन्स दिस रिजल्ट्स? कि आपने जब वाटर ऐड किया डिस्टिल्ड वाटर, तो द बल्ब हैज लिट अप. ठीक है, तो अब क्या करेंगे? दिस स्टेटमेंट एक्सप्लेन्स दिस रिजल्ट्स. इलेक्ट्रॉन्स आर फ्री टू मूव इन द सॉल्यूशन? नो, इलेक्ट्रॉन सॉल्यूशन में मूव नहीं करते.
मेटल आयंस आर फ्री टू मूव व्हेन पोटेशियम ब्रोमाइड मेल्ट्स. पोटेशियम ब्रोमाइड मेल्ट नहीं हुआ, डिसॉल्व हुआ. मेटल आयंस आर फ्री टू मूव व्हेन पोटेशियम रिएक्ट्स विद वाटर. पोटेशियम हैजंट रिएक्टेड विद वाटर. बी होगा इसका ऑपोजिटली चार्ज आयंस आर फ्री टू मूव इन द सॉल्यूशन व्हेन पोटेशियम ब्रोमाइड डिसॉल्व्स. Which changes are observed during the electrolysis of aqueous copper sulfate using copper electrodes? Copper की electrodes use कर रहे हो, तो pink solid तो बनेगा, cathode पे बनेगा pink solid. Bubbles बनेंगे? Bubbles नहीं बनेंगे positive electrode. Anode पे आपका कौन जाएगा? के बनेंगे anode पे ना? हाँ, anode पे तो आपका anion जाएगा ना? एनाइन आपका है, इसमें सल्फेट का ऑप्शन है, हाइड्रोक्साइड का है, तो ऑब्वियसली हाइड्रोक्साइड में जाएगा और ऑक्सीजन बनेगी, तो ये भी होगा. कलर ऑफ द सॉल्यूशन डज नॉट चेंज. यस, कलर ऑफ द सॉल्यूशन डज नॉट चेंज. आंसर वुड बी डी. अगर यही कार्बन के इलेक्ट्रोड्स होते या प्लैटिनम के होते या उसमें लिखा होता इनर्ट है, तो सिर्फ वन एंड टू होता. Which substance conducts an electric current but remains chemically unchanged? Has to be a metal. Metal बस electric current conduct करता होता, उसको कुछ भी नहीं है. Which substance when added to water does not make a solution that is a good conductor of electricity? तो अब वो देखोगे जो salt dissolve नहीं होता. जब salt dissolve नहीं होगा तो फिर electricity conduct नहीं करेगा. तो nitrate तो सारे dissolve हो जाते हैं, ये भी dissolve हो जाता है. Nitrate सारे dissolve हो जाते हैं. Zinc carbonate dissolve नहीं होता. So this will not conduct electricity. Explain how iron 3 ions are acting as oxidizing agents. Oxidizing agent kya hote hain? Jo khud reduce ho jate hain. Dekh lo, iron 3 ions, iron is actually gaining electrons. So it is getting reduced. So aap bata dein ke bhai iron 3 ions are getting reduced. So, ये भी लिख सकते हो आगे कि इट इज गेनिंग वन इलेक्ट्रॉन, गेटिंग रिड्यूस्ड एज दे आर गेनिंग, एज दे आर गेनिंग इलेक्ट्रॉन्स, गेनिंग इलेक्ट्रॉन्स. व्हाट कलर चेंज इज ऑब्जर्व्ड इन दिस रिएक्शन? तो आयरन प्लस थ्री का कलर होता है रेड ब्राउन. तो रेड ब्राउन से कलर जो है वो चेंज हो सकता है ग्रीन में. इसके अलावा एक्वस आयोडीन का कलर डार्क ब्राउन होता है, ये भी लिख सकते हो. तो काफी सारे ऑप्शंस हैं, आप लिख लो जो भी है. लेकिन सिंस डार्क ब्राउन है तो डार्क ब्राउन ये बाकी दोनों तो नजर भी नहीं आएंगे. डार्क ब्राउन लिख लो, डार्क ब्राउन सॉल्यूशन बन जाएगा. उसके बाद कह रहे हैं व्हेन मोल्टन कैल्शियम क्लोराइड इज इलेक्ट्रोलाइज्ड, कैल्शियम एंड क्लोरीन आर फॉर्म्ड. ठीक है, कैल्शियम क्लोराइड को इलेक्ट्रोलाइज करेगा तो कैल्शियम आयन बनेगा, क्लोराइड आयन बनेगा. नेगेटिव इलेक्ट्रोड पे पॉजिटिव आयन जाएगा और दो इलेक्ट्रॉन्स गेन करेगा. इलेक्ट्रॉन्स लेफ्ट पे लिखे हुए क्योंकि गेन हो रहे हैं. पॉजिटिव इलेक्ट्रोड पे एनायन जाएगा और इलेक्ट्रॉन्स वो लूज करेगा. प्रेडिक्ट द प्रोडक्ट्स ऑफ इलेक्ट्रोलिसिस ऑफ कंसीडर्ड एक्वस कैल्शियम क्लोराइड. अब एक्वस आ गया तो हाइड्रोजन आयन भी आ गया और हाइड्रोक्साइड भी आ गया. जो हाइड्रोजन और कैल्शियम आयन में कॉम्पिटिशन होगा तो ऑब्वियसली हाइड्रोजन गैस निकलेगी क्योंकि हाइड्रोजन लोअर है रिएक्टिविटी सीरीज में. और दूसरी तरफ कोई इतना डिफरेंस नहीं आएगा क्योंकि जब हेलोजन का और हाइड्रोक्साइड का कॉम्पिटिशन होता है तो हेलोजन ही डिस्चार्ज होता है, तो क्लोरीन. ठीक है जी. ओके, इम्प्योर कॉपर कैन बी प्योरिफाइड यूजिंग इलेक्ट्रोलिसिस, नेम द इलेक्ट्रोलाइट यूज्ड. सो कॉपर की करनी है आपने तो कॉपर सल्फेट यूज करोगे आप. एनोड आपका बना होगा इम्प्योर कॉपर का, इम्प्योर कॉपर. And cathode will be made up of pure copper. Equations बनानी है दोनों electrodes की, तो anode पे electrons lose करेगा copper, copper ion बनाएगा. और cathode पे ये copper ion जो है वो attract होंगे cathode पे, electrons gain करेंगे और deposit हो जाएंगे. ये को अच्छा, निकल के electroplating हो रही है. एक्सप्लेन whether this process is oxidation or reduction. इलेक्ट्रॉन्स लेफ्ट पे लिखे हुए हैं तो रिडक्शन होगी. ये भी देख सकते हो कि प्लस टू से जीरो पे जा रहे हैं तो इलेक्ट्रॉन्स गेन हो रहे हैं तो रिडक्शन. एक्सप्लेन व्हाई कंसंट्रेशन ऑफ कॉपर आयंस इन द इलेक्ट्रोलाइट रिमेन कांस्टेंट थ्रू आउट.
कॉपर इनकी कॉन्स्टेंट ही रहेगी, क्योंकि कॉपर एनोड के बेसिकली आप ये कह सकते हो कि कॉपर सल्फेट जो है इट्स नॉट बीइंग यूज्ड, जो भी आइंस निकल रहे हैं कॉपर एनोड के यूज हो रहे हैं, जो भी यूज हो रहे हैं तो उसको कुछ भी नहीं हो रहा। ठीक है, सो आई होप के कुछ आइडिया हो गया होगा कि किस तरह से लेके चल रहे हैं हमने इलेक्ट्रोलिसिस को। एंड दीज आर द कॉमनली आस्क्ड क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं, दीज आर द काइंड ऑफ क्वेश्चन दैट आर कॉमनली आस्क्ड। आई होप काफी देर से आप लोगों को प्रॉब्लम हो रहा था, इलेक्ट्रोलिसिस की वीडियो नहीं अपलोड की, तो फाइनली जो है वो I just had like a half an hour and then I decided कि मैं कर दूँ अपलोड। आई होप इट हेल्प्ड।